जी। फेस साइड पे करिए, बॉडी के लिए गहरा सांस लंबा छोड़ दें, दोबारा छोड़ दें, दोबारा छोड़ दें, दोबारा छोड़ दें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अमजद अली है और मैं गर्दन के पट्टों में कड़ाव और कमर के मसाइल में काफ़ी परेशान रहा हूँ काफ़ी अरसे से। तो इसके लिए मैं पेन किलर वगैरह का इस्तेमाल करता था, जिसके असरात मेरे दिमाग पे और इस तरह असाब पे आते रहे। फिर डॉक्टर हवारा साहब के पास मैं आया, इनके पास सजेशन दी डॉक्टर साहब ने कि आप चेक कराएं, और मैंने चेक करवाया तो मेरे गर्दन के जो पट्टे हैं पिंच हुए हुए थे। तो इसके साथ मुझे सुनपन झटके लगना इस तरह के मसाइल काफ़ी थे और दर्द, और इसका हल कोई नहीं था मुझको। तो इसके लिए फिर मुझे मेडिसिन से अवॉइड करना चाहिए था। डॉक्टर ने भी कहा था कि आप पेन किलर वगैरह से अवॉइड करें और कोशिश करें कि आप इसको ना किसी तरीके फिजियो के ज़रिए ही करें। अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं काफ़ी बेहतर हूँ इससे। तो मैं स्पेशल करूँगा आप सबको कि कोशिश करें कि आप फिजियो के पास जाएं और ये पेन किलर वगैरह से आप ना बचें। तो इसके क्योंकि असरात बॉडी में बहुत देर तक और बहुत अजीब किस्म के होते हैं। तो डॉक्टर हवारा साहब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे काफ़ी इसमें हेल्प की है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी बेहतर हूँ। थैंक यू।